इंजन को स्लो पॉइजन देना है तो इंजन ऑयल चेंज लेट करो। बहुत राइडर ये समझते ही नहीं कि पुराना इंजन ऑयल बाइक के इंजन को डैमेज करता है। फ्रेश इंजन ऑयल मतलब इंजन की फ्रेश जिंदगी। हर 2000-3000 किलोमीटर के बाद अपना बाइक का इंजन ऑयल चेंज करवाओ। ऑयल चेंज कराने के टाइम अपने बाइक का ये भी पार्ट चेक करवा लेना, ऑयल फिल्टर, एयर फिल्टर और इंजन की आवाज। बाइक सिर्फ चलाने के लिए नहीं होती है, रिस्पेक्ट करने के लिए होती है। मेंटेनेंस कभी स्किप मत करना। ऐसे ही बाइकिंग टिप्स के लिए अपने भाई को फॉलो करना मत भूलना यार।